हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं बजट गेमिंग पीसी के बारे में, जो कि है अंडर 45,000 का। इसका पहला कंपोनेंट है मदरबोर्ड। ये ये एक MSI का मदरबोर्ड है जो DDR4 के साथ आता है। ये सपोर्ट करता है 14, 13 और 12 जनरेशन के इंटेल प्रोसेसर को। ठीक है, और इसमें काफ़ी सारे पोर्ट्स आते हैं, जैसे कि USB 3.02, 3.2, और ये है 5,800 रुपये का। ठीक है, ये इसकी ये ऐसा दिखता है। ये इसमें एक GPU का स्लॉट, यहाँ प्रोसेसर लगेगा, 2 रैम स्लॉट्स हैं और इधर इसके पोर्ट्स हैं। ये इसका बॉक्स है। ये इसकी वीडियो आप देखना चाहें तो इसे देख सकते हैं, इस वीडियो को। ठीक है, ये पूरा मदरबोर्ड है ऐसा। ये इसकी इमेज है, ये इसकी इमेजेस है। ये देखिए इसके पोर्ट्स हैं सारे। HDMI है, USB है, इसमें 6 USB हैं, एक लैन है, काफ़ी सारे USB हैं इसमें। हमारा अगला कंपोनेंट है प्रोसेसर। देखिए, हमें गेमिंग पीसी के लिए प्रोसेसर और जीपी बहुत अच्छे चाहिए, तो इसमें हमने यूज़ करा है i5 14 जनरेशन, नहीं 14 जनरेशन नहीं, 13 जनरेशन। 14 जनरेशन तो कुछ ज़्यादा आउट ऑफ कॉस्ट हो जाता है, तो इसलिए हम 14 यूज़ कर सकते हैं, पर फिर हमें जीपीयू नहीं लगाएंगे फिर, इसलिए हमने 13 जनरेशन यूज़ करा है। ये इसकी कुछ इमेजेस हैं। और ये 12,000 रुपये का पीसी है, वो प्रोसेसर है। हमारा अगला कंपोनेंट है रैम। ये हमारी XPG की DDR4 16 GB की रैम है। सिंगल स्टिक 16 GB की आएगी, जिसकी स्पीड होगी 3200 इसकी स्पीड है। ठीक है, और ये आपको पड़ेगी 3,700 रुपये की। ये ऐसी दिखती है, विद हीट सिंक आती है, विद हीट सिंक। ये इसका बॉक्स है, ये इसकी कुछ इमेजेस हैं। ये इसमें ऐसे लगेंगी। ये इसमें 8 GB का भी आती हैं और 32 GB भी आती हैं। आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं, और अगर आपका बजट नहीं है तो 8 GB भी लगा सकते हैं। इसकी स्पीड मैंने आपको बताई दी है। ये इसके बारे में डिस्क्राइब करके लिख रखा है नीचे। 3 इयर्स की वो आती है इसकी वारंटी। हमारा अगला कंपोनेंट है स्टोरेज, जो कि NVMe SSD क्रूशियल की Gen 4 NVMe SSD है, जिसकी स्पीड है 6,600 MB/s। Gen 4 है। ये ऐसी दिखती है। ये आपको 4,300 रुपये की पड़ेगी। ये इसकी इमेज है। ये भी, ये लैपटॉप और डेस्कटॉप दोनों के लिए बहुत बढ़िया है। ये इसके बारे में बता रखा है सब कुछ। और अगर हमारा अगला कंपोनेंट है GPU। ये हमारा 2 फैन का GPU है, जिसका नाम है RX 590। 8 GB का ग्राफिक कार्ड है। ठीक है, जो कि हमें पड़ेगा 10,800 रुपये का। ये इसकी इमेज है।
ये पीछे से ऐसा दिखेगा, साइड से ऐसा। और इसमें आप 3 डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हैं इससे आप। ये इसकी एक और इमेज है। ये इसकी और इमेज है एक और। ये इसके बारे में सब कुछ लिखा है नीचे, और ये इसी का नाम लिखा है, और इसके बारे में सब कुछ लिखा है। ये हो गया हमारा जीपीयू। और हमने जीपीयू भी लगाया तो गेमिंग में कोई दिक्कत तो आएगी नहीं। अगली चीज़ है हमारी पावर सप्लाई। ठीक है, ये हमने कूलर मास्टर की पावर सप्लाई यूज़ करी है, जो कि 650 वॉट है, 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है। ठीक है, नॉन मॉड्यूलर है, और ये आपको पड़ेगी 5,500 रुपये की। कूलर मास्टर की है। ये इसकी इमेज है पूरी। ये इसकी और इमेज है, इसका आगे का फैन है। देखिए 80 प्लस ब्रॉन्ज। ये इसके अंदर से ऐसी है। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप इस बिल्ड में प्रोसेसर 40 जेन भी यूज़ कर सकते हैं। उस केस में आपको जीपीयू नहीं चाहिए, तो फिर आप 450 वॉट की ये वाली पावर सप्लाई लगा सकते हैं। क्योंकि जीपीयू की पावर, फिर जीपीयू पावर नहीं लेगा तो फिर कम वॉट की पावर सप्लाई लगेगी। ये इस पावर सप्लाई के बारे में सब कुछ लिखा है। अब हमारी लास्ट चीज़ है कैबिनेट। ये ब्लैक कलर का कैबिनेट है, जिसके आगे और साइड में ग्लास लगा हुआ है। ठीक है, इसमें 4 RGB फैन आते हैं, और 2 USB 2.0 का सपोर्ट है, और USB 3.0 का स्लॉट भी है, और ये ब्लैक कलर का है। और ये आपको 2,200 रुपये का पड़ जाएगा। ये इसकी कुछ इमेज है। ये देखिए, इसके फैंस हैं ये RGB वाले। ये देखिए आगे से ऐसा दिखता है। ये इसका लुक है। 4 RGB फैन के साथ आता है, तो कुछ बिल्कुल एकदम मस्त कूलिंग होगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अगर आपको ये वाला पीसी बिल्ड अच्छा लगा हो तो आप इसको ले सकते हैं। ये अंडर 45,000 में आ जाएगा। इसकी कॉस्ट हमें पड़ी है पूरी मिला के, सब कुछ मिला के 44,600 रुपीज़। ठीक है, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर अमेजिंग वीडियोज़।